Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल जीवन जीने की कला में। आइए आज के इस एपिसोड के माध्यम से जानते हैं, सर्दी खांसी को दूर भगाना है तो पीना चाहिए अदरक, शहद और नींबू से बना हुआ होममेड कफ सिरप। जी हाँ, इससे फ़ायदा ये होगा कि आपकी बॉडी पर कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और आपको लाभ 100% प्राप्त होगा। अगर आपको बदलते मौसम का असर बहुत जल्दी होता है और सर्दी जुकाम जैसी समस्या की चपेट में तुरंत आ जाते हैं, तो हम आपको घर पर ही ऐसा कफ सिरप बनाना बता रहे हैं जो आसानी से सर्दी जुकाम को ख़त्म करने में मदद करता है। साथ ही साथ इस होममेड कफ सिरप को बनाना सीखने के बाद आपको बार बार सर्दी खांसी होने पर बाजार से सिरप नहीं लाना पड़ेगा। जी हाँ, अदरक, शहद और नींबू से बना कफ सिरप बनाने के लिए आपको क्या क्या चाहिए नोट कर लीजिए। 1/4 कप कटा हुआ अदरक, 1 कप अनप्रोसेस्ड शहद और 2 चम्मच लेमन जेस्ट चाहिए होगा। आपको अब बनाने की विधि जानिए। लेमन जेस्ट बनाने के लिए नींबू के छिलकों को इकट्ठा कर लीजिए। इसके बाद एक पैन और कढ़ाई में 1 कप पानी, अदरक के टुकड़े और लेमन जेस्ट यानी कि नींबू के छिलके डाल करके 5 मिनट तक उबाल लीजिए। फिर इस मिश्रण को आपको छान लेना है। इसके बाद खाली हुए पैन में शहद डाल करके धीमी आंच पर गर्म करना है, लेकिन ध्यान रखना है कि शहद में उबाल नहीं आना चाहिए। जी हाँ, इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना होगा। जब शहद गर्म हो जाए तो उसमें छान करके रखा गया मिश्रण मिला दीजिए। इसके बाद छिले हुए नींबू का रस भी मिलाकर कुछ मिनट तक चलाते हुए इसको पकाइए। इसके बाद इसे ठंडा होने दीजिए। आपका होममेड कफ सिरप बन करके इस प्रकार से तैयार हो जाएगा। आपको सुबह शाम इसका सेवन करना है 1-1 चम्मच की मात्रा में। आप देखेंगे कि तुरंत आपका कफ जो है वो बाहर आ जाएगा और आप कफ मुक्त हो जाएंगे और आपके लिए और भी कई रूप से ये फ़ायदेमंद होगा। आपकी बॉडी को डिटॉक्स करने में मदद करेगा, साथ ही साथ इम्यूनिटी पावर बढ़ाएगा, जिससे कि आपके बीमारियां होने के चांसेज कम होते चले जाएंगे। तो ये बहुत ही गुणकारी, लाभकारी औषधि है। इसका प्रयोग आप करके स्वस्थ रह सकते हैं। तो ये आज का एपिसोड रहा आप सभी के लिए। कैसा लगा ये एपिसोड? आप सभी अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें। साथ ही साथ आपके मन में कोई भी स्वास्थ्य संबंधी सवाल हैं तो वो हमें लिख भेजें। हम उन टॉपिक्स पर भी आपके लिए वीडियोज अवश्य बनाएंगे। और साथ ही साथ आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि ऐसी अन्य नई जानकारी जब भी हम लेकर के आएँ, नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं अब आप सभी से एक नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।